الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور ہم اور آپ کی ہر طرح کی بندگی کا اکیلا اور مستحق معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری زندگی کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کا اس کائنات کے ہر انسان کا رہنما و رہبر بنا کر انبیاء کی سلسلے کی آخری کڑی بنا کر اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایات کے مطابق دین کی ایک ایک بات ہم اور آپ کو سکھلائی بتلائی وہ دین جو ہم اور آپ کو آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے اور وہ دین جو ہم اور آپ کو اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلاتا ہے حاضرین گرامی سنن ترمذی کی ایک روایت ہے
जिसमें ये बात मरवी है कि हज़रत सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सअद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अपने बच्चों को एक दुआ बड़े एहतमाम से वैसे ही सिखाया करते थे जैसे मकतब में कोई उस्ताद छोटे बच्चों को सिखाया करता है। बड़े एहतमाम से उनको पढ़ाया करते थे ताकि बच्चे याद कर लें और उसके पढ़ने के आदि हो जाएं। और वो दुआ क्या थी? वो फरमाते हैं हजरत सअद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम नमाज के अखीर में या नमाज के बाद चार चीज़ों से पनाह अल्लाह के नबी मांगा करते थे। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतअव्वदु बिहिन्न दुबुर सलावात, नमाजों के बाद या नमाज के आखिरी हिस्से में इन चार चीज़ों से पनाह मांगा करते थे। उनमें से एक चीज़ थी अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुबन, अल्लाह ताला बुज़दिली और कम हिम्मती से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। वाऊज़ु बिका मिन अन उरद्द इला अर्दलिल उम्र, अल्लाह ताला मजबूरी की उम्र तक पहुँच जाऊँ, बेबस हो जाऊँ, ऐसी उम्र से तेरी पनाह मांगता हूँ। वाऊज़ु बिका मिन फितनति दुनिया, मैं दुनिया के फितने से तेरी पनाह में आता हूँ। वाऊज़ु बिका मिन फितनतिल क़ब्र, कब्र के फितने से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। हाज़िरीन गिरामी, इनमें से जो पहली बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ में हम और आपको मिलती है वो ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुज़दिली और कम हिम्मती से पनाह मांगा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं जो अलग अलग मुनासिबतों से आपने मांगी, उन दुआओं में आपको ये बात मुकर्रर मिलेगी, बार बार मिलेगी कि आपने बुज़दिली और कम हिम्मती से पनाह मांगी। अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगी है कि मैं कभी बुज़दिल हो जाऊं या मेरे अंदर बुज़दिली पैदा हो जाए, इससे अल्लाह के नबी ने पनाह मांगी। जाहिर बात है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस कदर मुकर्रर बार बार अगर पनाह मांगी है तो यकीनन एक बहुत बड़ी कमज़ोरी, यकीनन एक बहुत बुरा मामला, यकीनन ये बात ऐसी है जिससे इंसान को बचना चाहिए, यकीनन एक ऐसी बात है कि अगर इंसान के अंदर ये बाकी रह जाए तो एक इंसान की दुनिया और आखिरत का बड़ा नुकसान हो सकता है। इसीलिए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार इससे पनाह मांग रहे हैं। हाज़िरीन गिरामी, आज आप हजरात के सामने मैं चाहता हूँ कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस के इसी टुकड़े की रोशनी में कुछ बातें हमारी और आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से मुतालिक आपके सामने रखूँ। याद रखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुज़दिली से पनाह मांगी है और बुज़दिली का मुकाबला होता है इंसान का बहादुर होना, जीदार होना, इंसान का हिम्मत वाला होना, इंसान का हौसले वाला होना। इंसान कभी हिम्मत ना हारे, इंसान कभी हौसला ना हारे, हमेशा अपनी ज़िंदगी के अंदर बाहिम्मत नज़र आए, हौसला वाला नज़र आए। ये इस्लामी शरीयत की तालीम है जो इस हदीस से हम और आपको समझ में आती है। आमतौर पर जब बुज़दिली का तज़किरा किया जाता है और बहादुरी का जिक्र आता है तो लोगों का ख्याल ये होता है मैदान जंग की सूरत हाल तो हो तो आदमी को बहादुर होना चाहिए, दुश्मन से मुकाबला हो, आमना सामना हो तो आदमी को बहादुर होना चाहिए, निडर होना चाहिए, बेखौफ होना चाहिए, दुश्मन का सामना हिम्मत और हौसले से करना चाहिए। यही हमारे और आपके दिलो दिमाग के अंदर बैठा हुआ सीधा साधा मफहूम है। याद रखें यह माना गलत नहीं, ये सही मफहूम है उसका कि आपका अगर मुश्किलात से सामना हो, दुश्मन से सामना हो तो आप साबित कदम रहें। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हम और आपको दिया, वो दीन हम और आपको सिखाता बतलाता है कि अल्लाह के नबी जिस बुज़दिली से पनाह मांगते थे और जिस किस्म की बहादुरी के तलबगार होते थे, जैसी हिम्मत तलब करते थे, जिस हौसले की दुआ करते थे, वो दुश्मन के मुकाबले में सिर्फ हौसले की बात नहीं है, ज़िंदगी के सभी मामलात में हिम्मत, हौसला, इंसान के अंदर एक किस्म का जज्बा, अपने आप के अंदर कुव्वत का एहसास, मैं कर सकता हूँ, मैं इससे शिकस्त नहीं तस्लीम करूँगा, मैं हार नहीं मानूँगा, मैं मुकाबला करूँगा, ये कैफियत इंसान की ज़िंदगी के अंदर हर पल हमेशा रहनी चाहिए। आप ये बात याद रखें, इस दुनिया को अल्लाह ताला ने
امتحان گاہ بنایا ہے. ہم اور آپ یہاں آئے ہیں امتحان دینے کے لیے, ہم اور آپ امتحان دے رہے ہیں, اور امتحان دیتے ہوئے ہی اس دنیا سے ہم اور آپ نکل جائیں گے. یہاں ہم اگر امتحان میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, اس زندگی کے امتحان میں ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں, تو پھر یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ یہاں کبھی زندگی کے کسی بھی مسئلے میں ہمت ہار کر پیچھے بیٹھنے والے انسان نہ بنیں, کبھی حوصلہ نہ ہاریں. یہ دنیا ہے, یہاں آزمایا جائے گا, یہاں مشکلات آئیں گی, یہاں پریشانیاں آئیں گی, یہاں لوگ مسائل پیدا کریں گے, اور کبھی ہماری غلطیاں ہمارے سامنے مسائل پیدا کریں گی. یہاں ایسے بھی ہوگا کہ ہم نے جو سوچا تھا اس قسم کے مشکلات آئیں گی, یہاں ایسے بھی ہوگا کہ ہم نے جو سوچا نہیں تھا ویسے بھی حالات ہمارے سامنے آئیں گے. ہماری تجارت میں مسائل آئیں گے, ہماری گھریلو زندگی میں مسائل آئیں گے, شادی شدہ زندگی میں مسائل آئیں گے, تعلیم و تعلم کی زندگی میں, پڑھنے پڑھانے سیکھنے سکھانے کی زندگی میں مسائل آئیں گے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے کہ ایسے مسائل آنے سے پہلے گھبرا جانا, یا مسائل آنے کے بعد سامنا کرنے کے بجائے پیچھے ہٹ جانا, میدان چھوڑ کر بھاگ جانا, یا پھر اپنے آپ کو لعنت ملامت کرنے میں لگ جانا, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہ جانا, شکست تسلیم کر لینا, حوصلہ ہار بیٹھنا, یہ مسلمانوں کا طریقہ کبھی نہیں ہو سکتا. ایک مسلمان کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. ایک مسلمان ہمیشہ باہمت ہوتا ہے, حوصلے والا ہوتا ہے, وہ ہر قسم کی صورتحال کا مقابلہ پورے یقین کے ساتھ کرتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات اس کے متعلق کہی ہے. وہ کہتے ہیں انسان کی دنیا اگر صحیح ہونا ہے تو انسان کے اندر دو صفات کا پایا جانا ضروری ہے. صلاح الدنیا لا يتم الا بالشجاعت والکرم. آدمی کو بہادر ہونا چاہیے, جیدار ہونا چاہیے, بڑے دل والا ہونا چاہیے, آدمی کو ہمت والا ہونا چاہیے, آدمی کو حوصلے والا ہونا چاہیے. اور دوسری چیز, مال کے معاملے میں آدمی کو ہاتھ ذرا کھلا رکھنا چاہیے. جس آدمی کو اس دنیا میں کامیاب ہونا ہے یہ دو صفات ضروری ہیں. آپ کسی بھی میدان میں ہو, حتیٰ کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت بھی اچھی کرنا چاہتے ہیں, یہ دو صفات آپ کے اندر ہونی چاہیے. آپ اپنی بیوی کے سامنے ایک اچھے شوہر بننا چاہتے ہیں, یہ دو صفات آپ کے اندر ہونی چاہیے. آپ کسی جگہ ذمہ دار ہیں, کسی بھی قسم کی ذمہ داری اپنے پاس رکھتے ہوں, یہ دو باتیں آپ کے اندر ہونی چاہیے. ایک تو دل آپ کا مضبوط ہو, آپ کے اندر ہمت ہو, آپ کے اندر حوصلہ ہو, آپ مقابلہ کرنے کی اسپرٹ رکھتے ہو, آپ ہمت نہ ہاریں, آپ ہمیشہ سامنا کریں, مشکل سے مشکل صورتحال آئے آپ کی پیشانی پہ بل نہ آئے, آپ کہیں کہ میں مقابلہ کروں گا, میں سامنا کروں گا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو اللہ نے جو دیا ہے اس میں خرچ کرتے رہنے کی عادت ڈالیں. حاضرین گرامی, جب آپ دنیا کے کسی بھی مسئلے کا مقابلہ ان دو صفات کے ذریعے کرتے ہیں, تو پھر شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جلد یا دیر آپ کو کامیابی ضرور ملتی ہے, آپ کو کامیابی ضرور ملتی ہے. آج ہمارے سماج کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم میں کی بڑی تعداد بڑے کم ہمت لوگ ہیں, بڑے پست ہمت لوگ ہیں. یہ آپ نے ابھی پچھلے دنوں دیکھا کتنے سارے لوگ خودکشی کر رہے ہیں, آپ نے دیکھا کتنے سارے لوگ زندگی سے ہمت ہار جاتے ہیں. اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اسلام کی سکھائی ہوئی اس صفت کو اپنی زندگی میں نہیں لا سکے, وہ ہمت والے نہ بن سکے, وہ حوصلے والے نہ بن سکے, وہ اپنی زندگی میں پیش آنے والے واقعات کا مقابلہ نہ کر سکے. اسلام کہتا ہے یہ بزدلی ہے, یہ کمزوری ہے, پست ہمتی مومن کا شیوا نہیں ہے. دل ہار بیٹھنا, حوصلہ ہار جانا, ہمت گواں بیٹھنا, یہ مومنوں کا شیوا نہیں ہے. مومنوں کا شیوا یہ ہوتا ہے کہ مشکل سے مشکل صورت حال میں بھی وہ لوگوں کا سامنا کرتے ہیں, حالات کا سامنا کرتے ہیں. سبحان اللہ, ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس عنوان پر لکھتے ہوئے بہت ساری بڑی پیاری باتیں لکھی, ان میں سے دو تین باتیں بڑی اہم ہیں, میں آپ کے سامنے وہ رکھتا ہوں. ایک بات تو انہوں نے یہ لکھی ہے کہ دنیا والے یہ سمجھتے ہیں کہ بہادری اور ہمت کا تعلق طاقت سے,
जो जितना ताकतवर है वो उस कदर ज्यादा बहादुर है, जो जिस कदर ज्यादा ताकतवर है वो उसी कदर ज्यादा हिम्मत वाला होता है। कहा ऐसा नहीं है, जिस तरह सखावत का ताल्लुक माल से नहीं दिल से हुआ करता है, सखावत का ताल्लुक माल से कम माल से नहीं दिल से हुआ करता है, बहादुरी का ताल्लुक भी ताकत और असबाब से नहीं होता, आदमी के ईमान से होता है, आदमी के ईमान से होता है। और कैसे ये ईमान आदमी के अंदर पैदा होगा, ये बहादुरी कैसे आएगी, हिम्मत कैसे आएगी, वो मुकाबला करने की स्पिरिट अपने अंदर कैसे पैदा कर पाएगा। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि दो सिफतें जो आदमी अपने अंदर ये दो सिफात पैदा कर लेता है, वो इंसान बाकमाल इंसान होता है, वो बहादुर इंसान होता है, वो हिम्मत वाला होता है, वो हौसले वाला इंसान होता है। दो सिफतें क्या हैं? का सबसे पहली सिफत तो ये कि उस बंदे के अंदर सब्र का मादा हो, सब्र होना चाहिए। कोई भी मुश्किल आए आदमी जरा सब्र रखे, आदमी अपने आप को संभाले, फौरन भाग जाए, फौरन फैसला ले ले, फौरन पलट जाए, फौरन मायूस हो जाए, ऐसे नहीं होता। बहादुरी की पहली बुनियाद है कि आदमी के अंदर सब्र होना चाहिए। सब्र पैदा करो अपने आप के अंदर, आप सब्र पैदा करेंगे आदि बहादुरी आपके अंदर आ जाएगी। मैदान जंग में आप डटे रहेंगे, मुश्किल हालात से घबराएंगे नहीं, आप आधे बहादुर हैं। और क्या दूसरी सिफत जिससे आदमी बहादुरी की तकमील करता है या पूरा बहादुर बनता है, वो है अल्लाह ताला से मुताल्लिक हुस्ने ज़न रखना। आदमी के अंदर हुस्ने ज़न होना चाहिए, और हुस्ने ज़न का मतलब ये कि आदमी को अच्छा गुमान होना चाहिए, अच्छा ख्याल होना चाहिए, अल्लाह से मुताल्लिक भरोसा हो कि अल्लाह मेरी मदद करेगा, अल्लाह ताला मेरी मदद करेगा, मेरा मसला हल करेगा, मेरी परेशानी दूर करेगा, मेरे मसले का कोई ना कोई हल निकल कर आएगा। अब नज़र नहीं आता, दरवाजे बंद नज़र आते, रास्ते बंद होते नजर आते हैं, मुश्किलात बढ़ती नजर आती हैं, लेकिन मेरा यकीन है कि मेरा रब मुझे बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। ये मेरा यकीन ही मेरे सामने वो दरवाजा खोलेगा जो मेरी आंखों के सामने होकर भी नजर नहीं आता है, वो रास्ता मुझे दिखाएगा जो रास्ता मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। आदमी ये दो सिफात अपने अंदर पैदा करे, सबसे पहली चीज है सब्र आदमी के अंदर हो, और दूसरी चीज है अल्लाह ताला पर अल्लाह ताला से मुताल्लिक हुस्ने ज़न हो, अल्लाह ताला के बारे में यकीन हो कि वो मदद करेगा। और दुनिया के मामलात में यही ज़ाबिता आप याद रखो, आप मैदान नहीं छोड़ेंगे और आप यकीन रखेंगे मैं कोई ना कोई हल निकाल लूँगा मसले का, कोई ना कोई रास्ता तलाश कर लूँगा, हर मसले का कोई ना कोई हल होगा। अल्लाह के नबी ने कहा था बीमारियों के बारे में, मा अंज़लल्लाहु दाअन इल्ला वक़द अंज़ल लहू शिफ़ा, अल्लाह ने जो भी बीमारी उतारी है अल्लाह ताला ने उसकी शिफा भी उतारी है। अल्लाह ने बीमारी दी है तो अल्लाह ताला ने दुनिया में दवा भी दी है। बस ये है कि जब तक आदमी को दवा नहीं मिल जाती, उसके नसीब में जब तक शिफा नहीं लिखी होती, तब तक आदमी परेशान रहता है। ये मामला सिर्फ बीमारी की हद तक नहीं है, ये मामला ज़िंदगी के हर मामले के अंदर है कि आदमी ये यकीन रखे कि मैं सब्र करूँगा, साबित कदम रहूँगा, इंतज़ार करूँगा यहाँ तक कि मेरा मसला हल कर दिया जाए, अल्लाह ताला मेरा मसला हल करेगा। ये यकीन रखकर आदमी जब तक मैदान में खड़ा रहता है उसके मसले हल होने का पूरा पूरा इम्कान होता है। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेरे और आपके नबी हैं, मेरे और आपके लिए उस्वा है, मेरे और आपके लिए नमूना है, हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत बयान करते हुए कहते, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनन नास व अशजअन नास, अल्लाह के नबी सबसे अच्छे इंसान थे, सबसे अच्छी शख्सियत के मालिक थे, व अशजअन नास लोगों में सबसे ज्यादा हिम्मत वाले थे, सबसे ज्यादा हौसले वाले थे, सबसे ज्यादा बहादुर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आप देखो परेशानियां हर किस्म की आई, आपकी जिंदगी की इब्तिदा से इंतहा तक मसाइल अलग अलग नौईयत के आए। आपने जंगे उहद में वो मंजर भी देखा कि जहां दुश्मन चढ़ आए थे यहां तक कि अल्लाह के नबी के दंदाने मुबारक टूट गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान पे बन आई,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर इस्तिराब, बेचैनी, ऐसी कोई कैफियत नहीं देखी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकल रहे हैं, मक्का से निकले हैं, मक्का के मुशरिक आपके पीछे लगे हुए, आप गार में मौजूद हैं। खुतबे मसनूना के बाद जो आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी, उसमें अल्लाह ताला ने यह मंजर बयान किया है, इधहुमा फिल गार, ये सूरत हाल थी कि दोनों के दोनों अबू बकर और अल्लाह के नबी गार के अंदर मौजूद हैं, गार में दोनों बैठे हुए हैं और दुश्मन गार के दहाने तक आ गया है। हजरत अबू बकर अल्लाह के नबी से कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी, अगर वो अपने पैरों की तरफ भी देख लेंगे हम पे नजर पड़ जाएगी। लेकिन ऐसे ही हालत में भी अल्लाह के नबी क्या सब्र है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह पर यकीन है, हुस्न जन है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ला तहजन अबू बकर, गम न कर, इन अल्लाह मअना, अल्लाह ताला हमारे साथ है। ये वो हौसला है जो अल्लाह के नबी के अंदर था, ये वो हिम्मत है जो अल्लाह के नबी के अंदर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आप देख लो, मसाइल अलग अलग किस्म के आए, तरह तरह के आए, अल्लाह के नबी ने हर हाल में अपनी हिम्मत कभी नहीं हारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने दिल को कमजोर पड़ने नहीं दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने दिल को छोटा होने नहीं दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में मजबूत दिल के मालिक थे। आपका दिल बड़ा मजबूत, आपके दिल का हौसला बड़ा जवान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी आप और मुझको यह सबक सिखाती है कि हर हाल में हिम्मत वाले बनो। सुभान अल्लाह, साहबी कहते हैं एक मरतबा अचानक मदीने के अंदर बड़ी जोरदार आवाज सुनाई दी, जोरदार आवाज, इस तरह के सारे मदीने वाले घबरा गए, सब के सब तैयार होकर निकले कि क्या है देखा जाए। तो देखते क्या है कि अल्लाह के नबी सामने से खुद चले आ रहे, अल्लाह के नबी खुद चले आ रहे हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने वालों को इत्मीनान दिला रहे, डरो नहीं, घबराओ नहीं, कोई परेशानी की बात नहीं, कोई परेशानी की बात नहीं। इस हदीस को अहले इल्म ने नकल किया कि अल्लाह के नबी की शजाअत और बहादुरी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, जब सारे मदीने को खौफजदा करने वाली आवाज एक आई तो आपका दिल इतना मजबूत, हिम्मत इतनी जवान, हौसला इतना बुलंद कि आप अकेले घोड़े की नंगी पीठ पे सवार होकर निकल गए, जाकर हालात का खुद ही जायजा लिया और जायजा लेकर अल्लाह के नबी अकेले वापस तशरीफ ला रहे हैं और आकर मदीने वालों को तसल्ली देते हैं कि इत्मीनान रखो, परेशान मत हो, तुम्हें तकलीफ देने वाली कोई बात होने वाली नहीं है, मैंने पूरा इत्मीनान कर लिया। ये अल्लाह के नबी की शजाअत है कि कैसी ही मुश्किल सूरत हाल हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उसका असर ऐसा नहीं होता कि आप पस्त हिम्मत हो जाएं। भाइयों, मेरी और आपकी जिंदगी के लिए बड़ा अहम सबक, मेरी और आपकी जिंदगी के लिए बड़ा अहम सबक है कि मैं और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से ये सबक सीखें कि जिंदगी में हमेशा हौसला हारने के बजाय हौसला जुटाने की कोशिश करें, हिम्मत करें, हौसले को जमा रखें, इसी से हम अपनी जिंदगी के मसाइल में कामयाब होंगे। अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक में और हजरत उमर वगैरह में फर्क क्या था, कहा जिन बातों में फर्क था उनमें से एक फर्क यह भी था कि अबू बकर ताकत में उमर से कम थे, दीगर सहाबा से ताकत में अबू बकर कम थे, लेकिन हिम्मत अबू बकर की उम्र से कहीं ज्यादा जवान थी, हौसला दीगर सहाबा से ज्यादा मजबूत था। मजबूत हौसले के मालिक होने के नतीजे में ऐसे ऐसी भी मुकाबले आए, ऐसी सूरत हाल भी आई कि जहां बाद सहाबा के कदम उखड़ गए जंगे ताइफ के अंदर, या फिर जंगे हुनैन के अंदर, या बाद सहाबा के फसाद ऐसे मामला आए वो परेशान हो गए, लेकिन अल्लाह के नबी का ये चहीता साथी अबू बकर सिद्दीक का कमाल ये था कि अल्लाह ताला के फजल व करम से ये हिम्मत वाले थे, हौसले वाले थे। इब्ने क़य्यिम ने लिखा है, ताकत में कमजोर थे, हौसले में मजबूत थे, ताकत वाले हार गए, हौसले वाला जीत गया। ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इम्तियाज़ात में से एक इम्तियाज है। और आज मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ कि भाइयों, मुल्क के अंदर ये हमारी इन्फिरादी जिंदगी से लेकर इज्तिमाई जिंदगी तक जो जो मसाइल हमारे सामने खड़े,
यकीनन मसाइल तशवीशनाक भी नज़र आते हैं, आदमी खतरात महसूस करता है, आदमी के सामने परेशानियां नज़र आती हैं, लेकिन इस्लाम मुझको और आपको सिखाता है घबराना नहीं, घबराना नहीं, हिम्मत हारना नहीं, कमज़ोर पड़ना नहीं है, हम और आपको हौसला जुटाए रखना है। दुनिया की कोई मुश्किल नहीं जिसका सामना हम और आप ना कर सकें, दुनिया का कोई मसला ऐसा नहीं जिसका मुकाबला हम और आप ना कर सकें, दुनिया में ऐसी कोई मुसीबत नहीं जिसका हल ना तलाशा जा सके, और दुनिया में ऐसी कोई परेशानी नहीं जिसका सामना ना किया जा सके। इसलिए कभी घबराना नहीं। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने इसीलिए इस शजाअत बहादुरी का तारुफ करवाते हुए कहा है कि बहादुरी क्या है, सबातुल कल्ब इंदन नवाजिल, जब कभी कोई मुसीबत आए, जब कभी कोई नई नई परेशानी आए, जब कभी कोई गैर मुतवक्का सूरत हाल पेश आए, तो आपका दिल ठहरा रहे, बेचैन ना हो, बेकली ना आए, बेकरारी ना आए, वह दिल जमा रहे, ठहरा रहे। एक तो ये, और दूसरी चीज कहा कि मखाविफ वस्तिकरारुहु इंदल मवा, मखाविफ डराने वाले मामलात पेश आए, कोई भी ऐसी चीज है, आपको जान का डर है, माल का डर है, आपको अपनी औलाद का डर है, आपको अपने किसी भी फायदे के नुकसान में बदल जाने का डर है, किसी भी किस्म का डर हो, तो वह डर आए लेकिन आपके दिल को डरा ना सके, वो डर आपकी जिंदगी में आता है लेकिन आपके दिल तक ना पहुंच सके, ये असल में बहादुरी है, ये असल में जिंदगी जीने का सलीका है। भाइयों, आज हमारे और आपके समाज की एक बहुत बड़ी जरूरत यह भी है कि हम अपनी नौजवान नस्ल की तरबियत पर तवज्जो दें, अपने नौजवान भाइयों और बहनों की तरबियत पर तवज्जो दें। ये जो आज मैंने जैसे पहले भी जिक्र किया, खुदकुशी का रुझान बढ़ रहा है, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं या मुकाबला करने के बजाय मैदान में हार जाते हैं, उसके पीछे बहुत बड़ी वजह यही है कि उन लोगों के दिलों के अंदर बुजदिली है, वो हिम्मत हार जाते हैं, दिल उनके कमज़ोर हैं, उनके अंदर बहादुरी का जज्बा नहीं है, और मोमिन बुजदिल नहीं होता है। मैं आपको बताना चाहूँगा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत है, आई है लेकिन ज़ईफ़ है, जिसमें ये बात है कि मोमिन बुज़दिल हो सकता है, लेकिन सही मसला ये है कि वो रिवायत ज़ईफ़ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पनाह मांगी है, कहा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुब्न, ऐ अल्लाह ताला मैं बुज़दिली से, हिम्मत हार जाने से तेरी पनाह में आता हूँ। तो इसका मतलब ये हुआ कि बुज़दिली कभी किसी मोमिन के दिल में जगह ना बना पाए, कभी किसी मुसलमान के दिल में जगह ना बना पाए, ये हम और आपको अपनी जिंदगी में लाना होगा। भाइयों, ये बहादुरी का जज्बा, ये हिम्मत वाला जज्बा, ये हौसला रखने वाली आदत, ये बुजदिली से अपने आप को दूर रखने वाली आदत, इसका फायदा दुनिया में कई शक्लों में मुझको और आपको मिलता है। उसका सबसे पहला फायदा तो ये होता है कि आदमी अपने कामों की जिम्मेदारी खुद लेने के लिए तैयार होता है, वो अपनी नाकामियां दूसरों के सर कभी नहीं डालता है। आप जानते हैं, आदमी दो चार लोग मिलकर काम करते हो, चाहे घर के अंदर हो या फिर किसी भी इज्तिमाई काम में मिलजुल के काम करते हो, किसी में नाकामी हो गई, कुछ नुकसान हो गया, आदमी डरपोक होगा, फौरन इल्ज़ाम दूसरे के सर डाल के हट जाएगा। नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि खुद दोबारा उस काम की इसलाह करने की फिक्र नहीं करेगा। लेकिन आदमी अगर बहादुर होगा तो सबसे पहले उसे अपनी गलती तस्लीम करने में किसी किस्म की झिझक नहीं होगी, वो कहेगा कि हाँ मैंने किया, मुझसे टूटा है, मुझसे बिगड़ा है, मेरी वजह से ये नुकसान हुआ है, लेकिन मैं इसको सुधार के फायदे में बदलूंगा, मैं इसको सुधारूंगा, संवारूंगा। आदमी के अंदर सबसे पहले अपनी जिम्मेदारियों से फरार के बजाय अपनी जिम्मेदारी को कबूल करने का जज्बा पैदा होता है। आज आप देखें हमारे समाज के अंदर इस वक्त उम्मत की जो भी सूरत हाल है वो भी आप देखें, या हमारे खानदान कबीले के अंदर देखें, जब कभी कोई मसला खड़ा होता है लोग ये देखते हैं कि किसको जिम्मेदार ठहराएं, और उस जिम्मेदार ठहरा कर उसे बुरा भला कह देंगे, समझेंगे हमने हक अदा कर दिया। नतीजा क्या होता है? वो तो उसने किया नहीं, इल्ज़ाम उस पर लगा, बात आपके हिसाब से ख़त्म हो गई, लेकिन मसला ये हुआ कि कौमी मसाइल में कौम का भी नुकसान हुआ, ख़ानदानी मसाइल में ख़ानदान का भी नुकसान हुआ, कि जिसने किया है उसने ज़िम्मेदारी से उसे कबूल किया होता, माना होता कि मैंने किया है, अगली बार ज़्यादा बेहतर तरीके से वो काम करके सुधार लेता, लेकिन वो बदनामी से डरता है, वो घबराता है,
उसके अंदर हिम्मत नहीं है हालात का सामना करने की, तो फिर वो आदमी पीछे रह जाता है, इस तरह अपना पहला नुकसान करता है। भाइयों, दूसरा बड़ा फायदा ये होता है, इंसान अगर इस किस्म का बहादुर होता है तो फिर उस आदमी के जिम्मे जितने काम होते हैं उन कामों में वो हमेशा तरक्की की राह पर होता है। आप ये बात देखो, इस दुनिया का उसूल है कि अक्सर पहले कोशिश में आदमी को कामयाबी नहीं मिलती। कई मामलात ऐसे हैं पहली कोशिश में आदमी नाकाम हो जाता है। अब यहाँ अगर आदमी कम हिम्मत होगा, पस्त हिम्मत होगा, अपनी वक्ती नाकामी को हमेशा की नाकामी समझ बैठेगा, अपनी वक्ती नाकामी को हमेशा की नाकामी समझ बैठेगा। लेकिन वही आदमी हिम्मत वाला होगा, हौसले वाला होगा, वो नाकाम होकर भी हौसला नहीं हारेगा, हिम्मत नहीं हारेगा, तो अपनी नाकामी को कामयाबी से बदल लेगा, अपनी नाकामी को कामयाबी से बदलने में कामयाब हो जाएगा। वो जिसको आपने पहले पीछे देखा था वो सामने नजर आएगा, वो जिसको आपने हारते हुए देखा था वो जीतता हुआ नजर आएगा। आप जिंदगी का ये तजुर्बा याद रख कर जाना कि आपकी मेरी जिंदगी के अंदर ये जो वक्ती नाकामियां होती हैं, यहां हम अगर बुजदिल हुए, हिम्मत हारे, तो जिंदगी में कभी फिर हम कामयाब नहीं होते। लेकिन अगर हमने हिम्मत नहीं हारी, दोबारा कोशिश की, सेबारा कोशिश की, बार बार कोशिश की, तो अल्लाह की तौफीक से एक ना एक दिन कामयाबी आपके मेरे हाथ जरूर आएगी। और तीसरा मसला, फायदा ये होगा कि जिस काम का जिम्मेदार इस किस्म का आदमी होगा, बुजदिल होगा, वो आदमी अपने साथ बहुत सारे लोगों की सलाहियतों को भी ले डूबेगा, वो अपने साथ बहुत सारे अपने मातहतों की काबिलियतों को भी ले डूबेगा। क्यों? इसलिए कि फैसला करने वाला ये है, वो अपने साथ अपने मातहत सारे लोगों को कमजोर बना देगा। इसकी पस्त हिम्मती, इसका हौसला हार जाना सारी जमात की सलाहियतों को, सारे अफराद, सारे खानदान के लोग, सारे मातहतों के सलाहियतों को घुन लगा देगा। लेकिन इसके मुकाबले में अगर इंसान हिम्मत वाला होगा, हौसले वाला होगा, हर किस्म के हालात का सामना करने के लिए तैयार होगा, साथ ही लूले लंगड़े भी होंगे वो बड़े कारनामे करेगा, साथ ही लूले लंगड़े भी होंगे वो बड़े कारनामे करेगा। भाइयों, ऐसे दसियों फवाइद हैं, ऐसी दसियों बातें हैं जिनके पेश नज़र प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के अखीर में बुजदिली पस्त हिम्मती से पनाह मांगा करते थे, अल्लाह की पनाह मांगते थे कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि हमारे ज़िंदगी के अंदर ये कम हिम्मती और पस्त हिम्मती का मादा पैदा हो जाए। सुभान अल्लाह, मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूँ, अहले इल्म की ज़िंदगी आप देखिए, अहले इल्म की ज़िंदगियाँ देखिए, इनमें से बहुत सारे अहले इल्म ऐसे हैं पहले मरहले में ना उनके पास बहुत ज़्यादा सलाहियतें नज़र आईं, ना बहुत ज़्यादा काबिलियतें नज़र आईं, दुनिया वालों ने इब्तिदा में उनकी तरफ तवज्जो न दी। आप बहुत सारे कमांडरों के हालात देखें, पहले ही दिन से वो बहुत बड़े कमांडर नज़र नहीं आए, दुनिया ने पहले दिन से उनको कमांडर नहीं समझा। आप इस दुनिया में कामयाब होने वाले ताजिरों की सीरतें पढ़कर देखें, पहले ही दिन वो कामयाब ताजिर नहीं बने, उनमें से बहुत सारे लोगों ने बहुत सारा गंवाया है, अपना सरमाया तक लुटा बैठे, लेकिन फिर उसके बाद आगे चलकर कामयाब ताजिर बने। आप दुनिया के कामयाब लोगों की फहरिस्त देखें, आपको ये सिफत नजर आएगी कि ये वो लोग थे जो हारे जरूर थे लेकिन हिम्मत नहीं हारे थे, वो लोग नाकाम जरूर हुए थे लेकिन अपने दिल को उन्होंने छोटा करके खामोश रहना पसंद नहीं किया। वो मुकाबला करने वाले, वो आगे बढ़कर सामना करने वाले, वो लोग हिम्मत नहीं हारने वाले थे। नतीजा क्या है? नतीजा ये है कि दुनिया उनकी नाकामियां भूल गई, आज उनकी पहचान सिर्फ कामयाबियों की वजह से, दुनिया उनकी कमजोरियां भूल गई, आज दुनिया उनको अपने मैदान का ताकतवर इंसान समझती है। भाइयों, जिंदगी का भी यही सबक याद रखो, कोई भी मसला, आपके घर का मसला, आपके जाती मसला, आपके कारोबार का मसला, आपके खानदान कबीले का मसला, आपके घर में पढ़ने वाले बच्चे बच्चियों की तालीम और ताल्लुम का मसला, या आपकी अपनी कौमी मिल्ली समाजी जिम्मेदारियों का मसला, आप जहां भी हैं एक सिफत अपने अंदर बाकी रखो, वो ये है कि हालात चाहे मुआफिक हों के मुखालिफ हों, दिल कभी कमज़ोर नहीं होना चाहिए, हिम्मत कभी हारनी नहीं चाहिए, हौसला कभी छोड़ना नहीं चाहिए,
आदमी को बहादुर होना चाहिए। और बहादुरी कैसे आती है, मैं फिर दोहराऊंगा, अल्लामा इब्ने तैमिया इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक तो ये कि आदमी के अंदर सब्र होना चाहिए, जो काम कर रहा है उस पर डटा रहे, जमा रहे, छोड़े नहीं, लगा रहे काम पर। और दूसरी चीज ये कि यकीन रखे कि मैं कामयाब होऊंगा, अल्लाह मुझे कामयाब करेगा, अल्लाह मुझे कोई ना कोई रास्ता दिखाएगा, रास्ते बंद हो जाए लेकिन मेरा यकीन अल्लाह ताला पर है, असबाब खत्म हो गए लेकिन मुसब्बिबुल असबाब पर मेरा ईमान बाकी है। ये दो सिफात अपने अंदर पैदा करो और अपनी जिंदगी के हालात का सामना करो, मुकाबला करो कि इस्लाम हम और आपको ऐसा ही इंसान बनने की तरगीब देता है। हाजिन गिरामी, आज के इस खुतबे जुमा में मुझे आप हजरात के सामने जो पैगाम देना था वो यही बुनियादी पैगाम है कि देखो आज हम लोग जिंदगी के मुख्तलिफ मैदान में या तो नाकाम हैं या कम अज कम पीछे रह गए हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम और आपके पास इस्लामी तालीम और तरबियत की कमी की वजह से ऐसी बुनियादी खसूसियात नापैद हैं। इस्लाम ने हमें यह जो सिखाया, हिम्मत और हौसले का ये जो सबक दिया है, ये सबक हमने भुला दिया है, हमने पढ़ा नहीं है, हमने याद रखा नहीं है। इसी वजह से हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर ये खलल, ये कमजोरी है कि अक्सर हम नाकाम हैं या कम से कम बहुत ज्यादा ऊंचे दर्जे पे कामयाब नहीं, इसलिए कि हम किसी भी मैदान में हारने से पहले दिल हार बैठते हैं, किसी भी मैदान में नाकाम होने से पहले दिल में अपने आप की हार तस्लीम कर लेते हैं। और इस्लाम कहता है मोमिन को हमेशा ऐसी कम हिम्मती या पस्त हिम्मती या बुजदिली से पनाह मांगनी चाहिए। और इसीलिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि जिंदगी जीने का ये गुर, ये हुनर, ये सलीका हमेशा के लिए सीख कर याद रखिए और इसको इस्तेमाल कीजिए कि हम और आप जिंदगी के हर मैदान में हालात का मुकाबला हिम्मत के साथ करेंगे, चाहे वो मेरी अपनी जिंदगी का वक्ती मसला हो या कौम मिल्लत के बड़े बड़े मसाइल हों, हम मुजदिल नहीं बनेंगे, हम पस्त हिम्मत नहीं होंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को जो कुछ हमने कहा सुना है कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हिम्मत और हौसले वाला बनाए। अल्लाह ताला हम और आपको इस हिम्मत और हौसले के जरिए कामयाब होने वाला बनाए। अल्लाह ताला जब तक हम और आपको इस दुनिया में रखे अपना पसंदीदा बंदा बना कर रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।